हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। देखो बेटा, आज के हमारा है वोवल, साउंड ऑफ वोवल यू। ए ई आई ओ हमारी हो चुकी हैं। आज हमारी वीडियो है साउंड ऑफ वोवल यू। यू को हिंदी में यू का फोनिक साउंड क्या है? ए। यू को क्या बोलते हैं? ए। आज हमारी वोवल है साउंड ऑफ वोवल यू। ए ई आई ओ यू। ये हमारी कितनी वोवल है? 5। ए ई आई ओ यू। आज हमारी ये वोवल यू, हमारी ये 5 वोवल हो चुकी है। आज ये हमारी लास्ट है वाई ओ वोवल यू। देखो आप, यू से क्या बनता है? यू का फोनिक साउंड ए। यू का फोनिक साउंड क्या है? ए। इसको हम ए बोलेंगे। यू से क्या क्या वर्ड बनते हैं वोवल यू से? प्लस जी। जी से जी का फोनिक साउंड क्या है? ग। यू ग युग। क्या बन गया? ए ग अग। यू और जी को प्लस करोगे तो क्या बन गया? अग। आगे देखो, यू में प्लस न। यू का फोनिक साउंड क्या है? ए। और न का न, अन का न, एन अन। क्या बन गया ये? एन अन। आगे देखो, इसमें टी प्लस करेंगे तो टी का फोनिक साउंड क्या है बेटा? टे। ए टे अट। क्या बन गया ये? ए टे अट। अब इसमें प्लस करेंगे बी। बी का फोनिक साउंड क्या है बेटा? ब। क्या बन गया ये? अब ए ब अब 3 लेटर वर्ड्स कैसे बनते हैं इनसे? देखो, यू ग अग। क्या बन गया ये? जे यू जी। ये यू जी क्या है? अग। यू जी क्या है? यू जी। क्या बन गया? एग अग। तो अग ये है, जे लग गया। जे का फोनिक साउंड क्या है? जे का जे। और एग है, क्या बन गया? जैग जग। जे यू जी जग। आगे देखो, बी। बी का फोनिक साउंड क्या है बेटा? ब। बी यू जी बग। अग तो ये है यू जी अग। अभी ऊपर आपको बताया था ए और ग। यू का फोनिक साउंड ए और जी का ग। अग। अग से जो वर्ड बन रहे हैं वो मैं आपको यहाँ बता रही हूँ 3 लेटर वर्ड। बी यू जी बग। अब देखो, आम यू जी। यू जी क्या है ये? अग। यू जी अभी आपको अभी बताया था ऊपर क्या है ये? अग। अम लग गया आगे, क्या बन गया? मग। मग का फोनिक साउंड क्या है? अम का फोनिक साउंड क्या है बेटा? मैं। अम यू जी मग। आगे देखो, डी यू जी डग। रीड करो इसको। डी का फोनिक साउंड क्या है? ड। यू जी अग डग। क्या बन गया ये? डग। आगे देखो, एच यू जी हग। एच का फोनिक साउंड क्या है बेटा? है एग हग। ये हमारे यू जी से जो 3 लेटर वर्ड बन रहे हैं वो। आगे देखो, यू एन अन। क्या बोलते हैं? अन। अन से जो वर्ड बन रहे हैं वो देखो कैसे बनेंगे। एफ यू अन। अन तो ये है, एफ लग गया। एफ का क्या फोनिक साउंड? है। एफ यू एन फन। आगे देखो, एस यू एन सन। क्या बोलेंगे बेटा हम इसको? एस का फोनिक साउंड से। एन सन। क्या बन गया ये? सन। बी यू एन बन। अन के साथ बी लग गया। बी का फोनिक साउंड क्या है? ब। बी यू एन बन। आगे देखो, आर यू एन रन। अन। ये देखो, अन से जो वर्ड बन रहे हैं वो आपको मैं यहाँ बता रही हूँ। अन। एन अन। आगे रे आर यू एन रन। क्या बन गया? रन। जी यू एन गन। जी का फोनिक साउंड क्या है? ग। एन गन। आगे देखो, यू टी अट। टी का साउंड क्या है? फोनिक टे। और यू का ए टे अट। क्या बन गया ये? एट अट। देखो आप, एच यू टी हट। एच का फोनिक साउंड है एट हैट।
एट है एट, HUT हैट। आगे देखो BUT बट, ये एट एट, बी आगे लग गया, बी का फोनिक साउंड क्या है बेटा ब, BUT बट। आगे देखो NUT नेट, एट तो ये है, आगे एन लगा दिया, एन का फोनिक साउंड क्या है न, NUT नट। आगे देखो CUT, बोलो बेटा टेल मी, बताओ सी का फोनिक साउंड क्या है क, क्या बन गया अब ये कैट, CUT कट, क्या बन गया कट। आगे देखो SHUT सेट, एस का फोनिक साउंड क्या है से, एस का फोनिक साउंड से। आगे देखो बी प्लस बी कर दिया, इसमें क्या बन गया अब, अब से जो वर्ड है वो देखो कैसे है, TUB, अब तो ये है UB अब, TUB टब। आगे देखो RUB रब, क्या बन गया ये रब। आगे देखो CUB कब, आगे देखो HUB हब। ये हमारा हो आज का साउंड ऑफ वोवल यू, ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम करेंगे मैथ का काम। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, बेटा देखो आज की हमारी वीडियो है एडिशनल सम। जो एडिशन वाले सम है वो हम कैसे करेंगे, ये कॉलम लगा रखे हैं, इस कॉलम के अंदर ही आप लाइन लगाओगे। ये कई तरह से आप कर सकते हो, जिस तरह ये क्या है बेटा 2, क्या है ये 2, आप यहाँ 2 लाइन लगाओ। अब ये आगे क्या है 4, यहाँ कितनी लाइन लगाओगे आप 4, स्टैंडिंग लाइन लगाओ। अब क्या करोगे, इनको काउंट करो इकट्ठी, ये और ये दोनों 1 2 3 4 5 6, कितनी होगी बेटा ये 6। यहाँ हम क्या लिखेंगे 6। इसको ऐसे भी आप कर सकते हो, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे 1 2, ये ऐसे फिंगर पे भी आप काउंट कर सकते हो। 2 के बाद क्या है 4, 2 के बाद 4 और काउंट करो 1 2 3 4। अब ये सब यहाँ तक आप काउंट करो, कितनी होगी 1 2 3 4 5 6। ये सेम मेथड है, उंगली पे भी आप गिन सकते हो, लाइन भी आप लगा सकते हो, और ऐसे नहीं आए तो आप काउंटिंग भी है यहाँ लिख के कर सकते हो, ऐसे भी आप कर सकते हो इसमें से देख के। ऐसे देखो आप कैसे, ये क्या है 2, 2 आ गया हमारा। 2 के बाद क्या है ये 4, 4 काउंट, 2 के बाद 4 काउंट करो आप 1 2 3 4, क्या है गया हमारा 6। ये कोई भी आपको जो इजी लगे वो मेथड आप कर सकते हो, ऐसे भी काउंट करके आप कर सकते हो, लाइन लगा के भी आप कर सकते हो, फिंगर पे काउंट करके भी आप कर सकते हो, जो आपको इजी लगे वो ठीक है, जो वही आप इसको कर सकते हो। आगे देखो क्या है बेटा ये 4, कितनी लाइन लगाएंगे हम यहाँ 4। ये क्या है 2, यहाँ कितनी लाइन लगाएंगे हम 2। अब क्या करोगे, इनको काउंट करो सबको 1 2 3 4 5 6, क्या गया हमारा 6। देखो अब ऐसे भी आप काउंट कर सकते हो, ये 2 4 था, ये 4 2 है, क्या आ गया ये 6, कैसे ही काउंट कर लो इसको। आगे देखो क्या है ये हमारा 6, यहाँ हम कितनी लाइन लगाएंगे 6, 3 4 5 6, ये क्या हमारा 3, यहाँ हम कितनी लाइन लगाएंगे 3। अब ये काउंट करो 1, जो काउंट करते हो उसको आप ऐसे करते रहते हो, ऐसे टिक मार्क लगा दो इसको, ताकि याद रहे आपको भी ये हमें काउंट कर लिया। अगर ऐसे नहीं करोगे तो आपको ये पजल हो जाओगे, इसमें आप गलती कर बैठोगे। 1 2 3 4 5 6, ऐसे पता लग जाएगा आपको भी ये सारे काउंट हो चुके। 6 के बाद 7 8 9, क्या हो गया हमारा ये 9, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे 9। आगे देखो क्या ये 5, यहाँ कितनी लाइन लगाएंगे हम 5, 1 2 3 4 5, ये क्या है हमारा 6, यहाँ कितनी लाइन लगाएंगे हम 6, 1 2 3
4 5 6। अब क्या करेंगे बेटा, हम काउंट करेंगे इनको। पहले यहाँ से लगो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। कितना हो गया बेटा हमारा ये 11। और इसका एक और भी मेथड है बेटा, आप इसको लिख भी सकते हो। जैसे क्या ये 4 लाइन है तो यहाँ में क्या लिख दिया 1 2 3 4। अब ये क्या है 5 और ये क्या है 6। हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं काउंटिंग में, ये आपका गलत नहीं होगा, ऐसे भी आप इसको कर सकते हो। आगे देखो क्या ये 8, यहाँ कितनी लाइन लगाएंगे बेटा हम 8 लगाओ, काउंट करो 1 2 3 4 5 6 7 8। ये ध्यान से देखना, आपने भी ये काउंट करके बिल्कुल सही जितना यहाँ पूछ रखा है उतनी ही आप लाइन लगाओगे। अगर यहाँ 7 लाइन लगा दी तो भी ये आपका गलत हो जाएगा सम। और यहाँ अगर आपने 9 लगा दी, एक ज़्यादा लगा दी तो भी आपका रॉन्ग हो जाएगा। ये आपने बिल्कुल काउंट करके और अच्छी तरह ये लाइन लगानी है। आगे देखो ये कितने हैं 5 1 2 3 4 5। अब इसको क्या करोगे, काउंट करेंगे। यहाँ से करो 1, ये टिक मार्क लगा दो साथ के साथ ताकि पता लगे भी हाँ हमें ये काउंट कर ली। 1 के बाद 2 3 4 5 6 7 8 के बाद कंटिन्यू काउंटिंग यहाँ रखोगे। ये नहीं 8 के बाद यहाँ से फिर आपने 1 से स्टार्ट कर दिया, ये आपका गलत हो जाएगा। 8 के बाद क्या है 9 10 11 12 13। कितना हो गया बेटा हमारा 13 1 3 13। आगे देखो क्या है ये 6, कितनी लाइन लगाओगे बेटा यहाँ 6 1 2 3 4 5 6। ये क्या है 1, यहाँ कितनी लगानी है 1। जो यहाँ पूछ रखा है नंबर वही आपने यहाँ लाइन लगानी है। अब काउंट करो इसको, क्या ये 1 2 3 4 5 6 और ये क्या हो गया 7। तो हमारी कितनी हुई है सारी 7। यहाँ हम क्या लिखेंगे 7। इसको ऐसे भी आप कर सकते हो 1 2 3 4 5 6 और आगे क्या है 1, तो ये क्या आ गया 7। आप फिंगर पे भी इसको काउंट कर सकते हो। लाइन यहाँ नंबर लिख के यहाँ भी आप काउंट कर सकते हो, लाइन लगा के भी आप काउंट कर सकते हो। जो आपको इजी लगे ऐसे ही आप कर सकते हो। अब क्या ये 3, देखो आप क्या ये 3 1 2 3। कितना हो गया हमारा ये 3। और इसमें क्या ऐड करोगे 2। 3 के बाद 2 और काउंट करो 1 2, तो क्या आ गया हमारा ये 5। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे 5। आगे देखो ये क्या है बेटा हमारा 5। लाइन ना लगाओ तो भी आप इसको कर सकते हो, काउंट करो 1 2 3 4 5। क्या हो गया हमारा ये 5 तक हो गया। आगे क्या है 2, तो 5 के बाद क्या काउंट करेंगे हम 2 और 1 2, तो क्या आ गया हमारा 7। यहाँ क्या लिखेंगे 7। आगे देखो ये क्या है 2 1 2, यहाँ तक आ गया। और 2 के बाद कितना काउंट और करोगे आप 2 1 2, क्या आ गया हमारा 4। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे 4। ये है हमारा आज का मैथ का काम, एडिशनल सम। ये आप कॉपी पर राइट करोगे। ओके बेटा, थैंक्स।